ब्लूटूथ साउंड जो कि हमने 2 स्पीकर के लिए और 2 ईयर निकलने के लिए होल कर लिया है और एक ब्लूटूथ पैनल बैठाने के लिए जो कि काट लिया है और इस पर हम पेपर चढ़ाने वाले हैं। और किस प्रकार पेपर चढ़ाएँ कि हमारा पेपर एकदम फिनिशिंग हो और हमारा जो है एयर कहीं से निकले ना, हमारा बेस जो है बहुत बढ़िया निकले, इसलिए हम इस पर पेपर लगाने वाले हैं। वीडियो में आगे चलते हैं, देखते हैं। हमने ले लिया है एक और जो कि स्पीकर बनाने के लिए आता है। स्पीकर बनाने के लिए आप जूते में भी चिपका सकते हैं, कहीं भी अगर फटा हो पेपर वगैरह तो चिपका सकते हैं। तो हम लगाते हैं और चलते हैं वीडियो की तरफ। और इसी प्रकार से हम पूरा लगा लेते हैं। एक ट्रांसफार्मर की पत्ती की मदद से लगा लेते हैं। हमारा बोर्ड लग चुका है और हम पेपर को कट करते हैं। दूसरे टाइप लगाते हैं। ये साइड साइड में लगाना इसलिए ज़रूरी है कि हमारा जो पेपर है कहीं छूटे ना, अच्छी तरह से पकड़े। गोद में हमें कमी नहीं करना है। अगर गोद कम लगाते हैं तो हमारा पेपर छूट जाएगा। इसी प्रकार से कर लेना है। इसी के साथ प्रेस कर लेना है ताकि हमारा पेपर जो है अच्छी तरह से चिपक जाए। साइड साइड से जरूर लगाएं क्योंकि हमारा पेपर यहीं छूट सकता है, यहाँ पे किनारे पे। और जो हमारा पेपर बड़ा है तो हम कट कर लेते हैं।
हम इसको भी कट कर लेते हैं ताकि हमारा साउंड बिल्कुल से साइड का भी कट कर लेते हैं। जो हमारा हल्का हल्का है इसको कट कर लेते हैं। दोस्तों हमको जहाँ हमारा ब्लूटूथ लगाना है, जहाँ हमारा स्पीकर लगाना है और जहाँ से एयर निकालना है वहाँ हम कट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, ये हमारा साउंड तैयार हो गया है और कितना खूबसूरत लग रहा है, देख सकते हैं। और तो ये हमारा साउंड बन चुका है। अगर हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि हम नया नया वीडियो आप लोगों के लिए लेके आएंगे, अच्छी से अच्छी जानकारी और आपके फायदेमंद के लिए होगा। इसलिए हमारे वीडियो को लाइक कर लीजिए, शेयर कर लीजिए, सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिए।